हर आंसू, हर चोट, हर अकेलापन एक ही दिशा में ले जा रहा है तुम्हें, मेरे पास। और याद रखो, दुनिया की कोई ताकत न तुम्हारे भाग्य को रोक सकती है, न तुम्हारे कर्मों की ज्योति को बुझा सकती है, जब तक तुम्हारा हृदय सच्चा है और नीयत साफ। अभी उठो, क्योंकि तुम्हारा समय आया नहीं, जागने वाला है। अब मत रुकना, मत झुकना, क्योंकि जब मैं साथ चलता हूं तो रास्ता भी झुकता है और किस्मत भी।